एक तन्हा कैट सर्दी से कांपता हुआ शहर की भीड़ में कहीं खो गया था। हर दरवाजे पर जाता पर कोई उसे अपना बनाने को तैयार नहीं था। उस रात बारिश बहुत तेज थी और उसका छोटा सा दिल और थक चुका था। सुबह एक छोटी लड़की रुकी। उसकी नज़र कैट की बेचैन आंखों से मिली। पहली बार किसी ने उसे प्यार से छुआ, मगर जिंदगी ने उसे मौका ही नहीं दिया और वो चुपचाप हमेशा के लिए सो गया। अगर कहानी पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें।